भाई ये ले कोल्ड ड्रिंक। अबे यार पूरा मूड खराब कर दिया, मैं इसे कैसे खाऊंगा। अरे मैंने कोई ऑर्डर नहीं दिया, मुझे क्यों दे रहे हो। अरे तू खाली बैठा था इसलिए तेरा ऑर्डर उस भले आदमी ने दिया है। वाह भाई तूने तो मेरा दिल जीत लिया। जल्दी से केला खाकर छिलका फेंक देता हूँ। बाप रे ये तो बहुत भारी है। नो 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 नो। अरे ये तो भारी मिस्टेक हो गई, जल्दी से भाग जाता हूँ नहीं तो बवाल हो जाएगा। कमीना इंसान, एक तो मुझे कीचड़ में गिरा दिया और दूसरा मेरा स्कूटर भी लेकर भाग गया। मैं बिना स्कूटर के घर कैसे जाऊंगा।